दिस वीडियो इज स्पॉन्सर्ड बाय मेलबेट। मेलबेट एक प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अपनी स्पोर्ट्स की नॉलेज को यूज कर कर पैसे कमा सकते हो। यहां पे आपको कई सारे स्पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, रग्बी। किसी भी स्पोर्ट्स को सिलेक्ट कीजिए। मैं आपको एग्जांपल के तौर पर क्रिकेट सिलेक्ट करके बताता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे क्रिकेट में जितने भी करंट लीग्स या मैचेस चालू होंगे वो मिल जाएंगे। मैं यहाँ पे इसी वीडियो में हम लोग जिस मैच की बात करने वाले हैं उसी मैच को सिलेक्ट करता हूँ। पहले आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि यहाँ पे आपको कोई प्लेइंग 11 या 11 खिलाड़ी नहीं चुनने हैं, बल्कि आपको सिर्फ इतना बताना है कि कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी। और अगर आपकी प्रेडिक्शन सच हो गई तो आपको बहुत बढ़िया ऑड्स होते हैं, इसलिए बहुत ज्यादा कमाई भी होती है। जैसे कि यहाँ पे होबार्ट हरिकेन्स पे 2.31 के ऑड्स है, तो यानी कि अगर मैं यहाँ पे 100 रुपए लगाता हूँ तो मुझे लगभग 230 रुपए मिलते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे तो मैं 100 रुपए की बेट एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, आप यहाँ पे 10 रुपए की भी बेट लगा सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं मुझे 100 रुपए के ऊपर 231 रुपए मिलेंगे अगर मेरा प्रेडिक्शन राइट होता है तो। और आपके लिए एक और ऑफर, अगर आप मेरा प्रोमो कोड SPORT1 यूज करते हैं तो आपको एडिशनल 30% बोनस भी फ्री में मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाला है ब्रिस्बेन हीट वर्सेस होबार्ट हरिकेन्स के मैच के बारे में, तो जरूर से वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोनों ही टीमों ने अभी तक 6 मुकाबले खेले हैं और दोनों ने ही 3 मुकाबले जीते हैं और 3 मुकाबले हारे हैं। पर ब्रिस्बेन हीट का नेट रन रेट थोड़ा सा बेहतर होने के कारण वो पॉइंट्स टेबल में 5वें नंबर पर है, वही होबार्ट हरिकेन्स सेकंड लास्ट पोजीशन पर है। पहले बात करें ब्रिस्बेन हीट की, तो इन्होंने अपना पिछला मुकाबला सिडनी थंडर के खिलाफ जीता था। बारिश से ग्रस्त मुकाबला था वो, पर उस मुकाबले में जीत मिली थी, तो ये अच्छी चीज है। मोमेंटम को कैरी करना चाहेंगे। क्रिस लिन बैटिंग में धमाल मचा रहे हैं, बैटिंग को इन्होंने लीड किया है आगे से। क्रिस लिन के अलावा पिछले मुकाबले में टॉम बेंटन ने भी काफी धुआंधार पारी खेली थी, वही मैक्स ब्रायंट और बेन कटिंग ने भी रन बनाए थे। मैट रेनशॉ का भी इस सीजन बढ़िया फॉर्म चल रहा है, हालांकि वो पिछले मुकाबले में उतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाए थे। और इतना ही नहीं, इनके पास बैटिंग लाइनअप में ऑप्शन के लिए जो बर्न्स भी ऐड हो जाएंगे, क्योंकि वो इस मुकाबले से ही ब्रिस्बेन हीट को ज्वाइन करने वाले हैं। बॉलिंग में बेन लॉफलिन, मिचेल स्वेप्सन और जहीर खान की मुझे रिस्ट स्पिन बहुत ज्यादा पसंद आ रही है पर्सनली, तो बॉलिंग में ये तीनों इनके लिए स्टार करते आ रहे हैं। हालांकि ब्रिस्बेन हीट ने अभी तक टूर्नामेंट में कुछ ज्यादा भी बढ़िया नहीं किया है और ये इससे बढ़िया कर सकते हैं, पर फिर भी मुझे लगता है ब्रिस्बेन हीट एक काफी स्ट्रांग टीम है। अभी बात करें होबार्ट हरिकेन्स की, तो इन्होंने भी अपना पिछला मुकाबला जीता था डार्सी शॉर्ट की सेंचुरी के चलते। पर इनके लिए बुरी खबर बता दूं कि डार्सी शॉर्ट इस मुकाबले के लिए और अगले कुछ मुकाबलों के लिए अवेलेबल नहीं होंगे। वो ऑस्ट्रेलिया की ओडीआई टीम को ज्वाइन करने वाले हैं, तो ऐसे में उनकी जगह पे मैथ्यू वेड वापस आ चुके हैं टीम में। पर फिर भी मैथ्यू वेड उतने बड़े खिलाड़ी नहीं है जितने डार्सी शॉर्ट है, और मुझे यह भी नहीं लगता कि मैथ्यू वेड उतना इम्पैक्टफुल परफॉर्मेंस दे पाएंगे जितना डार्सी शॉर्ट ने दिया था। तो डार्सी शॉर्ट के बिना बेन मैकडरमॉट, जॉर्ज बेली, सी जुएल, डेविड मिलर, इनके ऊपर दबाव रहेगा कि ये बढ़िया बैटिंग करे, पर फिर भी डार्सी शॉर्ट के बिना बैटिंग ठीक ठाक है, उतनी बढ़िया नहीं है। होबार्ट हरिकेन्स के बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग इन्होंने अच्छी की है। आर मेरेडिथ का परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया रहा है। इसके अलावा कयास अहमद, स्कॉट बोलैंड और नेथन एलिस ने भी बढ़िया बॉलिंग की है, तो यहाँ पे बॉलिंग अच्छी मुझे लग रही है। अभी बात करें मेरे इस मुकाबले के ड्रीम 11 की, तो आप अपनी टीम में विकेट कीपर के रूप में बेन मैकडरमॉट या टॉम बेंटन में से किसी एक को रख सकते हैं, पर मैंने मेरी ड्रीम 11 में टॉम बेंटन को विकेट कीपर के रूप में रखा है। तो टॉम बेंटन मेरे विकेट कीपर होंगे, फिर होंगे क्रिस लिन, मैक्स ब्रायंट, सी जुएल, जॉर्ज बेली, डेविड मिलर, बेन कटिंग, मैट रेनशॉ, बेन लॉफलिन, कयास अहमद और आर मेरेडिथ। इसके अलावा अगर आप खुद की ड्रीम 11 बनाना चाहते हैं तो आपकी मदद के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों ही टीमों की एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 या वो 11 खिलाड़ी जो कि मुझे लगता है दोनों ही टीमों की तरफ से ये मुकाबला खेलेंगे, तो वो लिस्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जिससे आपको मदद होगी। ये मुकाबला खेला जाएगा गाबा ब्रिस्बेन में और ये बैटिंग फ्रेंडली ग्राउंड होता है। बैट्समैन को यहाँ पे काफी मदद मिलती है, वही स्पिनर्स को भी थोड़ी थोड़ी मदद मिलती है पिच से, तो यहाँ पे स्पिनर्स को बॉलिंग में मदद है। वही ओवरऑल मुकाबला बैटिंग फ्रेंडली होगा। अभी बात करें यहाँ के वेदर फोरकास्ट की, तो यहाँ पे बादल आते जाते रहेंगे, पर फिर भी अच्छी चीज ये है कि बारिश का चांस नहीं है, हमें पूरा मुकाबला देखने को मिल सकता है। अभी बात करें मेरे मैच प्रेडिक्शन की, तो यार ये दोनों ही टीमें काफी स्ट्रांग है, पर होबार्ट हरिकेन्स डार्सी शॉर्ट के बिना मुझे थोड़ी सी वीक लग रही है, तो इसीलिए मेरा प्रेडिक्शन है ब्रिस्बेन हीट। होम साइड भी है, शायद रॉन्ग हो जाए, पर मुझे लगता है ब्रिस्बेन हीट इस समय ज्यादा स्ट्रांग टीम है, तो मेरा प्रेडिक्शन है ब्रिस्बेन हीट। आपको क्या लगता है कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।